डीएचए में इतना ज्यादा जबरदस्त, टेस्टी और पॉकेट फ्रेंडली डम्पलिंग्स ढूंढना किसी मुश्किल से कम नहीं है। बट अब नहीं, बिकॉज शॉप ऑफ डम्पलिंग इज सर्विंग सम डिलीशियस डम्पलिंग्स इन द हार्ट ऑफ बदर कमर्शियल। और वैसे तो इनके मेन्यू में वैरायटीज ऑफ डम्पलिंग्स अवेलेबल है, बट वी ऑर्डर्ड देयर पैन फ्राइड डम्पलिंग्स। We tried their pan fried मोमोज, जिसकी अपर लेयर बहुत ज्यादा क्रिस्पी थी और अंदर से काफी ज्यादा चिकन से स्टफ था। और सॉस के साथ ट्राई करने के बाद ये मोमोज और भी जबरदस्त लग रहे थे। पैन फ्राइड होने के बावजूद भी ये ग्रीसी बिल्कुल भी नहीं थे। तो फिर फौरन विजिट करें शॉप ऑफ डम्पलिंग्स और इसी तरीके के अमेजिंग फूड रिव्यूज के लिए लाइक, कमेंट, शेयर और फॉलो लाजमी करें।